चल ये बंद करना दिखा चल लगा और निकल गया नहीं आना दोस्तों ये मेरा 2 ईयर बस के जो भी खराब हो गई दिमाग लेगा यार दुकान लगा काट ले भाई इनकी दोनों बैटरी देना बात तो ये है बैटरी में दूसरे पास आएगी दूसरी बस नहीं आएगी तो अभी मैं क्या करूं लेकिन दोनों बैटरी देना मैं चेक करी मैं आपको पता है ये लोग ने बहुत है लेकिन कुछ नहीं बोल दिया मैं सोचता हूँ कि इनको पास बोल देता हूँ ये खराब है तो मैं अपने घर ले जाता हूँ मेरे को सामान लेके मेरे पास 2 रुपये आई एम सो रियल और तभी मेरे पास ये देखो माइक ऑन आई है क्योंकि 1 मिनट में ये हासिल कर दिया ऑटोमेटिक मेरे पास 2 बोतल लेवल ये बनूंगा हम नहीं लिखा यहाँ पे आप बोलियो ये कुछ नहीं लिखा इसमें ये डाल के लगा इसे सोचेंगे ये मुझे क्वालिटी लेवल से ये लगी बदल है इसको क्या ठीक है बहुत बैटरी कैसे करके बता रहा है इनको भी पता नहीं है कुछ समझ नहीं यस ठीक है गाइस तो आज का सोर्स नहीं कर सकते वीडियो यस सोर्स ठीक है गाइस बाय बाय